ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭଦିନ। କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷାକୁ ସହଯୋଗ କରିଛନ୍ତି। କ'ଣ ତୁମ ସମସ୍ତଙ୍କର ମନେ ଅଛି କି ତୁମେ ପୂର୍ବ କ୍ଲାସରେ କ'ଣ ଶିଖିଥିଲ? ତୁମେ ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ଟୁଲବାର ଅପସନ ଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ଶିଖିଥିଲ ଏବଂ ତାହା ସହିତ କିଛି ଫର୍ମୁଲା ଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ମଧ୍ୟ ଶିଖିଥିଲ। ତେବେ ଆସ ଆଜିର କ୍ଲାସ ଆରମ୍ଭ କରିବା ପୂର୍ବରୁ ତୁମେ ପୂର୍ବରୁ ଯାହା ଶିଖିଥିଲ ତାହାର ଅଭ୍ୟାସ କରିନେବା। ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ଟୁଲବାର ଭିତରେ ତୁମେ କେଉଁ ଅପସନ ଗୁଡ଼ିକୁ ରଖିପାରିବ? ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ଟୁଲବାରରେ ତୁମେ ମେନୁ ବାର୍ର ସେହି ସବୁ ଅପସନ ଗୁଡ଼ିକୁ ରଖିପାରିବ ଯାହାର ବ୍ୟବହାର ତୁମେ ସବୁଠାରୁ ଅଧିକ କରିଥାଅ। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ ସ୍ପ୍ରେଡସିଟ୍ର ସିଟ୍ରେ ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ କେତୋଟି ରୋ କିମ୍ବା କଲମ ରହିଥାଏ ଏବଂ ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ କେତୋଟି ସିଟ୍ ରହିଥାଏ? ଗୋଟିଏ ସ୍ପ୍ରେଡସିଟ୍ରେ ତୁମ ପାଖରେ ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ 1,48,576 ରୋ ରହିଥାଏ ଏବଂ ଗୋଟିଏ ସ୍ପ୍ରେଡସିଟ୍ରେ ତୁମ ପାଖରେ ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ 1,024 କଲମ ରହିଥାଏ ଏବଂ ତୁମର ସ୍ପ୍ରେଡସିଟ୍ରେ ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ 256 ସିଟ୍ ରହିଥାଏ। ଏହିଗୁଡ଼ିକ ସବୁ ସଫ୍ଟୱେୟାର ଭର୍ସନ ହିସାବରେ ପରିବର୍ତ୍ତନ ହୋଇଥାଏ। କ'ଣ ତୁମେ ଜାଣିଛ ଯଦି ତୁମେ ତୁମର ସିଟ୍ର ନାମକୁ ବଦଳାଇବାକୁ ଚାହିଁବ ତେବେ ତୁମେ କ'ଣ କରିବ? ସିଟ୍ର ନାମକୁ ଚେଞ୍ଜ କରିବା ପାଇଁ ତୁମକୁ ଫର୍ମାଟ୍ ଟୁଲ୍ର ସିଟ୍ ଅପସନ୍ର ସବ୍ମେନୁକୁ ଯିବା ପାଇଁ ହେବ ଏବଂ ତାପରେ ତୁମକୁ ସେଠାରେ ରିନେମ୍ ଅପସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କରିବାକୁ ହେବ କିମ୍ବା ତୁମେ ଷ୍ଟେଟସ୍ ବାର୍ର ଠିକ୍ ଉପରେ ଥିବା ସିଟ୍ ଅପସନ୍କୁ ଯାଇ ସେଠାରେ ଦୁଇଥର କ୍ଲିକ୍ କିମ୍ବା ସେଠାରେ ରାଇଟ୍ କ୍ଲିକ୍ କରିବା ପାଇଁ ହେବ ଏବଂ ତାପରେ ରିନେମ୍ ଅପସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କରିବାକୁ ହେବ। ଯଦି ତୁମେ ସିଟ୍ର ଜାଗାକୁ ବଦଳାଇବା ପାଇଁ ଚାହିଁବ ତେବେ ତୁମେ କେମିତି କରିବ? ତୁମେ ତୁମର ସିଟ୍କୁ ଦୁଇଟି ମାଧ୍ୟମରେ ଗତି କରିପାରିବ। ପ୍ରଥମେ ତୁମେ ମୁଭ୍ କରିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଥିବା ସିଟ୍ରେ ରାଇଟ୍ କ୍ଲିକ୍ କରିବ ଏବଂ ତାପରେ ତୁମେ ସେଠାରେ ଥିବା ମୁଭ୍ ସିଟ୍ ଅପସନ୍କୁ ସିଲେକ୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ହେବ କିମ୍ବା ତୁମକୁ ମେନୁ ବାର୍ରେ ଏଡିଟ୍ ମେନୁର ସିଟ୍ ସବ୍ମେନୁକୁ ଯିବା ପାଇଁ ହେବ ଏବଂ ତାପରେ ତୁମେ ମୁଭ୍ କିମ୍ବା କପି ଅପସନ୍କୁ ସିଲେକ୍ଟ କର। ଏହାଦ୍ୱାରା ତୁମର ସିଟ୍କୁ ମୁଭ୍ କରିପାରିବ। ଯଦି ତୁମେ ତୁମର ଡାଟାକୁ ଏ ରୁ ଜେଡ୍ କ୍ରମରେ ସଜାଇ ରଖିବା ପାଇଁ ଚାହିଁବ ତେବେ ତୁମେ କ'ଣ କରିବ? ଏହା କରିବା ପାଇଁ ତୁମେ ସର୍ଟ ଏସେଣ୍ଡିଂ ଅପସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କରିବ କିନ୍ତୁ ତାହା କରିବା ପୂର୍ବରୁ ତୁମକୁ ତୁମର ସମସ୍ତ ଡାଟାକୁ ସିଲେକ୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ହେବ ଯାହାକୁ ତୁମେ ଏ ରୁ ଜେଡ୍ କ୍ରମରେ ସଜାଇବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛ। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ ଯଦି ତୁମକୁ 4, 6, ଏବଂ 10 ର ଏଲ୍ସିଏମ୍ ବାହାର କରିବାର ହେବ ତେବେ ତୁମେ କ'ଣ କରିବ ଏବଂ ଏଲ୍ସିଏମ୍ ବାହାର କରିବା ପରେ କ'ଣ ନମ୍ବର ଆସିଲା? ଏହା କରିବା ପାଇଁ ତୁମେ ~LCM(4,6,10) ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କରିବ ଯାହାକୁ ମିନିମମ୍ କୁହାଯାଏ। ଯେତେବେଳେ ତୁମେ ଏହି 3ଟି ନମ୍ବରର ଏଲ୍ସିଏମ୍ ବାହାର କରିବ ତେବେ ଏହାର ଉତ୍ତର 60 ଆସିବ। ସ୍ପ୍ରେଡସିଟ୍ରେ ତୁମେ କୌଣସି ନମ୍ବର ଆଗରେ ଡଲାର ରୁପି କିମ୍ବା ଅନ୍ୟ କୌଣସି କରେନ୍ସିର ସିମ୍ବଲ ଗୁଡ଼ିକୁ କେମିତି ଲଗାଇବ? ଯଦି ତୁମକୁ କୌଣସି କଲମ କିମ୍ବା ରୋରେ ପରସେଣ୍ଟେଜ ଚିହ୍ନ କିମ୍ବା ଡଲାର ଚିହ୍ନ କିମ୍ବା ଡେସିମାଲ ମାନେ ଦଶମିକ ଚିହ୍ନ ଇତ୍ୟାଦିକୁ ଦେଖିବାକୁ ଚାହିଁବ ତେବେ ତୁମକୁ ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ଟୁଲବାର ନମ୍ବର ଫର୍ମାଟ୍ ଅପସନ୍କୁ ସିଲେକ୍ଟ କରିବାକୁ ହେବ। କ'ଣ ତୁମେ ଜାଣିଛ GCD ଅପସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରାଯାଏ? ତୁମେ GCD ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର ଦ୍ୱାରା ଗ୍ରେଟେଷ୍ଟ କମନ୍ ଫ୍ୟାକ୍ଟର ଭ୍ୟାଲ୍ୟୁକୁ ଖୋଜିପାରିବ। ଯଦି ତୁମ ପାଖରେ କିଛି ନମ୍ବର ଅଛି ଏବଂ ତୁମେ
कॉमन नंबर को खोजिबा को चाहुछ जहा द्वारा एही सब नंबर गुड़िक भाग होई परिबो तेबे एहा करिबा पई तुमे जीसीडी फॉर्मूला रो व्यवहार करिबो। वर्तमान तुमे समस्ते तुम्हारा कंप्यूटर ऑन करो एवं तुम्हारा स्प्रेडशीट रो फाइल को ओपन करो। आजरो क्लास रे तुमे फाइल एवं एडिट मेनू रो रही जाइथिबा ऑप्शन गुड़ी को विषय रे सिखिबो, जेमिति कि सेंड, प्रॉपर्टी, डिजिटल सिग्नेचर, टेम्पलेट्स, पेस्ट स्पेशियल, सीट, डिलीट मैनुअल ब्रेक इत्यादि। एवं एहा व्यतीत तुमे किछि फॉर्मूला गुड़ी को विषय रे मध्य सिखिबो। वर्तमान तुमे समस्ते तुम्हारा स्प्रेडशीट रे किछि डाटा टाइप करो। आसो वर्तमान सेंड ऑप्शन विषय रे सिखिबा एवं सेंड ऑप्शन रो व्यवहार द्वारा कोन होई थाय जानिबा। कोन तुमे कहि परिबो सेंड ऑप्शन रो व्यवहार काहे की करा जाय? सेंड ऑप्शन रो व्यवहार द्वारा तुमे तुम्हारा स्प्रेडशीट रो फाइल को अन्य कहा पाख को पठाई परिबो। सेंड ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई तुम पाखरे आगरु आउटलुक रे अकाउंट थिबा दरकार। एही अकाउंट बिना तुमे तुम्हारा कोनोसी डॉक्यूमेंट को अन्य कहा पाख को पठाई परिबो नाही। आसो वर्तमान एही वीडियो को देखिबा एवं गोटिए डॉक्यूमेंट केमिति पठा जाय देखिबा। वर्तमान सेंड ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को फाइल मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक करो। यहाँ पर सेंड ऑप्शन पाख को तुम्हारा कर्सर नियो। इठारे विभिन्न ऑप्शन रही तुम्हें देखी पारिबो। इठारे डॉक्यूमेंट एज ईमेल ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक करो। तुम्हारा आउटलुक रो मेल पेज इठारे ओपन होई जिवो। एथिपई इंटरनेट कनेक्शन एवं आउटलुक रे अकाउंट थिबा आवश्यक। एबे इठारे टू जगह रे गोटे मेल आईडी टाइप करो जहां को तुमे तुम्हारा डाटा को पठाय पे चाहू छ। एबोले इठारे तुमे मेल आईडी टाइप करि परिबो एवं तुमे देखि परिबो इठारे अटैच्ड फाइल रे ता पूर्वरो अटैच होई अछि तुम्हारा फाइल टी। एबे इठारे सेंड ऑप्शन ऊपर क्लिक करले तुम्हारा फाइल टी तांको पाखो को सेंड होई जिवो। तबे वर्तमान याकू क्लोज कर दियो कारण वर्तमान आमे याकू सेंड करिबा नाही। यहाँ पर इठारे नो ऊपर क्लिक करो। एही पर भाबरे तुम्हें सेंड ऑप्शन को व्यवहार करी तुम्हारा फाइल को पठाई परिबो। आसो वर्तमान फाइल मेनू रो प्रॉपर्टीज ऑप्शन विषय रे सिखिबा। कोन तुम्हें जानी छो प्रॉपर्टीज ऑप्शन द्वारा कोन होई थाय? प्रॉपर्टीज ऑप्शन सहाय्य रे तुम्हें तुम्हारा स्प्रेडशीट फाइल विषय रे सूचना पाई परिबो, जेमिति कि तुम्हें तुम्हारा फाइल को शेष रे केबे सेव करथिलो। टेक्स्ट डॉक्यूमेंट विषय रे जानी परिबो, जेमिति कि सेठारे केतोटी पेज नंबर अछि, सेठारे केतोटी शब्द अछि, सेठारे केतोटी पैराग्राफ अछि, फाइल रो साइज कोन अछि इत्यादि विषय रे जानी परिबो। सही परी प्रॉपर्टीज रे बहुत गुड़िए ऑप्शन रही थाए, जेमिति कि जनरल, डिस्क्रिप्शन, सिक्योरिटी, स्टैटिस्टिक्स इत्यादि। आसो वर्तमान एहा को केमिति व्यवहार करा जाए एही वीडियो रे देखिबा। वर्तमान प्रॉपर्टीज ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे तुम्हारा कर्सर को फाइल मेनू को नै गोटे थर क्लिक करो। तापरे प्रॉपर्टीज ऑप्शन पाखो को तुम्हारा कर्सर नियो एवं गोटे थर क्लिक करो। तुम आगरे गोटे बॉक्स ओपन हेबो जेउथरे विभिन्न ऑप्शन तुम्हें देखि परिबो। एठारे प्रथम ऑप्शन रही छि जनरल। एठारे तुम्हें जनरल मध्य रे विभिन्न डिटेल्स गुड़ी को देखि परिबो, सूचना गुड़ी को जेपरी कि फाइल रो नाम, जेपरी कि एटा सेव होई नै, जों परी कि एही फाइल टी सेव होई नै तेनु या अनटाइटल देखाउ छि,
এবং ফাইল টাইপ লোকেশন সাইজ যেহেতু সেভ হয়ে না তেমন এখানে সাইজ অননোন আসুচি এবং কেবে ক্রিয়েট করা যাইছিল এইভাবে বিভিন্ন অপশন এখানে রয়েছে তুমি দেখি পারিব। পরবর্তী অপশন হচ্ছে ডেসক্রিপশন। এইখানে তোমার ফাইল পাই কিছু টাইটেল কিছু সবজেক্ট কিংবা কিছু কমেন্ট এখানে দেই পারিব কমেন্ট বক্স রে যেভাবে তুমি ভিডিও দেখি পারুছ সেপরি। পরবর্তী অপশন রয়েছে কাস্টম প্রপার্টিজ এবং তারপর অপশন রয়েছে ইন্টারনেট। এইখানে অপশন রয়েছে তুমি দেখি পারিব ডু নট রিফ্রেশ অটোমেটিকালি রিফ্রেশ দিস ডকুমেন্ট এখানে তুমি কিছু টাইম দেই পারিব রিফ্রেশ হওয়া পাই তোমার ডকুমেন্ট এবং রিডাইরেক্ট ফ্রম দিস ডকুমেন্ট এখানে তুমি সময় দেই পারিব যেভাবে ভিডিও তুমি দেখি পারুছ সেপরি। পরবর্তী অপশন রয়েছে সিকিউরিটি। এখানে প্রথমে ডু নট রিফ্রেশ অটোমেটিক্যাল উপরে ক্লিক কর তারপরে সিকিউরিটি অপশন উপরে ক্লিক কর। এখানে অপশন রয়েছে ফাইল রিড অনলি ওপন ফাইল রিড অনলি কিংবা রেকর্ড চেঞ্জেস এখানে তুমি কিছু পাসওয়ার্ড দেই তাকে রাখি পারিব এবং কেই চেঞ্জেস কিছু কলে তা এখানে রেকর্ড চেঞ্জেস তুমি দেখি পারিব তুমি এখন সিলেক্ট করে পারিব এবং সেথিরে পাসওয়ার্ড দেই পারিব তোমার ফাইল কু প্রটেক্ট করিবা পাই। এটার তুমি যদি ক্লিক করছ এটা টিক মার্ক আসিব তুমি দেখি পারিব এবং এটার তুমি প্রটেক্ট করি পারিব ইয়াকু এবং ইয়া উপরে ক্লিক করলে ইয়া অন সিলেক্ট হয়ে যাব যেভাবে তুমি ভিডিও দেখি পারছ সেইভাবে। পরবর্তী অপশন রয়েছে স্ট্যাটিস্টিক্স। এটা তুমি ক্লিক করলে তুমি দেখি পারিব তোমার ডকুমেন্টর ডিটেলস রয়েছে কতটি সিট অছি যেভাবে তিন লেখা হয়েছে তিনোটি সিট পাই তোমার ফাইল তিনোটি সিট অছি এবং কতটি সেল অছি কতটি পেজ অছি এটা তুমি চেক করি পারিব। এইপরি ভাবে তুমি প্রপার্টিজ অপশন কু ব্যবহার করি তোমার ফাইল সম্বন্ধে সূচনা পাই পারিব। আস তারপরে টেম্পলেটস বিষয়ে শিখিবা। কোন তুমি জানিছ টেম্পলেটস দ্বারা কোন হইথায়? টেম্পলেটস অপশন দ্বারা তুমি টেম্পলেটস তৈরি করি পারিব যাহাকু তুমি পরে তোমার আবশ্যক সময়রে ব্যবহার করি পারিব। তুমি তোমার ডকুমেন্টরে টেম্পলেট কু মধ্য পেস্ট করি পারিব। আস বর্তমান এই ভিডিও কু দেখিবা এবং টেম্পলেটস র ব্যবহার বিষয়ে অধিক শিখিবা। টেম্পলেট অপশন ল ব্যবহার করিবা পাই প্রথমে তোমার কর্সর কিংবা পয়েন্টর কু ফাইল মেনু কু নেই গটে থর ক্লিক কর। তারপরে এইটার থিবা টেম্পলেটস অপশন পাখকু তোমার কর্সর নিও। এইখানে বিভিন্ন অপশন রয়েছে প্রথমে তোমার ফাইল কু সেভ করিবা পাই সেভ উপরে ক্লিক কর। তুমি আগরে গটে বক্স ওপেন হেব এইখানে নূয়া টেম্পলেট পাই এটার কিছু নাম দিও যে নামে তোমার ফাইলটি কু টেম্পলেটে সেভ করিবা পাই চাহুছ। এখানে যেভাবে এখানে ক্যালক 1 2 3 লেখা যাইছি তারপরে 1 তারপরে ওকে বটন উপরে ক্লিক কর। এবে পুনর্বার তোমার কর্সর কু ফাইল মেনু কু নেই গটে থর ক্লিক কর। তারপরে টেম্পলেট অপশন কু যাও এবং এইখানে এবে অর্গানাইজ উপরে ক্লিক কর। এবে তুমি আগরে গোটে বক্স ওপেন হেব এইখানে তুমি মাইন্ড টেম্পলেট উপরে ক্লিক কর। এইখানে তুমি সেভ করিথিবা তোমার ফাইলটি কু চেক করি পারিব। এটারে স্ক্রল বার কু ব্যবহার করি এইখানে ক্যালক 1 2 3 যে নামে সেভ করিছিল তাকু সিলেক্ট কর। তারপরে এখানে কমান্ড পাখর থিবা ড্রপডাউন আইকন কু ক্লিক কর। বর্তমানে এখানে বিভিন্ন অপশন রয়েছে তুমি দেখি পারিব। এবে এখানে এক্সপোর্ট টেম্পলেট উপরে ক্লিক কর। তুমি আগরে আউ গোটে বক্স ওপেন হেব এইখানে তোমার ফাইল কু কেউটারে সেভ করিব এবং কেউ নামে সেভ করিবা পাই চাহুছ তা দেই পারিব। যেভাবে এখানে বর্তমানে ডেস্কটপ কু সিলেক্ট করা যাইছি এবং নাম অছি ক্যালক 1 2 3। এবে বর্তমান সেভ অপশন উপরে গোটে থর ক্লিক কর।
या द्वारा तुम्हारा ये फाइल टी टेम्पलेट आकर सेव हो जीवो। वर्तमान ये बॉक्स टी को क्लोज कर दियो एवं तुम्हें यही टेम्पलेट को चेक करी परिवो एवं भविष्य तरह व्यवहार करी परिवो तुम्हारा आवश्यक समय रे एवं चेक करी वापाई प्रथम ही फाइल को मिनिमाइज करो एवं डेस्कटॉप तुम्हें चेक करी परिवो कैल्क 1 2 3 नाम रे इठारे फाइल सेव हो गई छि। या परे डबल क्लिक करी तुम्हें फाइल टी को ओपन करी परिवो एवं चेक करी परिवो एवं भविष्य तरह आवश्यक समय रे तुम्हें यही टेम्पलेट को व्यवहार करी परिवो। जो भाई तुम वीडियो देखि पारछ ए भाई तुम्हें आपको टेम्पलेट रे सेव करी परिवो। ए परि भाबरे तुम्हें टेम्पलेट ऑप्शन रो व्यवहार करिवो। आसो वर्तमान प्रीव्यू इन वेब ब्राउजर विषय रे सिखिबा। कोन तुम्हें कहि परिवो आमे प्रीव्यू इन वेब ब्राउजर ऑप्शन रो व्यवहार काहे की करी थाउ। प्रीव्यू इन वेब ब्राउजर ऑप्शन रो व्यवहार द्वारा तुम्हें तुम्हारा समस्त सीट को ब्राउजर रे देखि परिबो। वर्तमान आमे एही वीडियो को देखिबा एवं प्रीव्यू इन वेब ब्राउजर रो व्यवहार केमिति करा जाय ताहा सिखिबा। प्रीव्यू इन वेब ब्राउजर ऑप्शन रो व्यवहार करबा पई प्रथमे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को फाइल मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक करो। तापरे प्रीव्यू इन वेब ब्राउजर ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक करो। जो भाई वीडियो रे देखा जाय छी या द्वारा वेब ब्राउजर पेज ओपन होई जबो इंटरनेट रे एति पई कि समय लागिबो किसी समय अपेक्षा करिबो। या द्वारा वेब ब्राउजर पेज ओपन हेबो तुम्हें तुम्हारा डाटा गुड़ी को वेब ब्राउजर पेज रे देखि परिबो। जो डाटा गुड़ी को तुम्हें तुम्हारा कैल्क फाइल ले तैयारी करी थिलो सही डाटा गुड़ी को इठार देखि परिबो। जो भले तुम्हें वीडियो रे देखि पारुछो वर्तमान यह को क्लोज कर दियो। एहिपरि भावरे तुम्हें यह ऑप्शन रो व्यवहार करि परिबो। तापरे तुम्हें समस्ते डेट एवं टाइम रो फॉर्मूला विषय रे सिखिबो। एहार अर्थ हेउची एही क्लास रे तुमको डेट एवं टाइम विषय रे समस्त फॉर्मूला गुड़ी को सिखा जिबो। जेमिति कि तुम्हें पूर्व क्लास रे डेट टाइम मंथ रो फॉर्मूला विषय रे सिखिथिलो तेबे वर्तमान तुम्हें किछि फॉर्मूला गुड़ी को विषय रे सिखिबो जेमिति कि वीक डे इज लीफ ईयर डेज इन मंथ वीक इन ईयर इत्यादि विषय रे सिखिबो। तुम्हें वीक डे फॉर्मूला रो व्यवहार सेतबेले करिबो जेतबेले तुम्हें दिया जायथिबा गटिए डेट रु वीक रो वैल्यू जानिबा को चाहुछो जेउथिरे सही तारीख आसी थाए। तुम्हें एही परि फॉर्मूला को व्यवहार करिबो जहा कि इज इक्वल टू चिन्ह देव तापर टाइप करिबो वीक डे ब्रैकेट आरंभ करिबो तापर डेट टाइप करिबो जेमिति कि 07/12 तापर 2016/2016 तापर ब्रैकेट को क्लोज करिबो। आसो वर्तमान एही वीडियो को देखिबा एवं एही फॉर्मूला रो व्यवहार केमिति करा जाय ताहा देखिबा। वर्तमान वीक डे फॉर्मूला रो व्यवहार करबा पई प्रथमे तुम्हें तुम्हार फाइल ले इठार गोटे डेट टाइप करो। जो भले इठारे टाइप कराई छी 28 February 2017 से परी आ गोटे डेट इठारे एंटर करो 12 February 2017 से परी आ गोटे डेट इठारे टाइप करो जो भले वीडियो रे इठारे टाइप कराई छी 6 February 2017। वर्तमान आमे तीनोटी डेट रु वीक डे रो वैल्यू बाहर करिबा।
एथिपई वीक डे कॉलम रे प्रथम सेल रे इठारे फॉर्मूला पई प्रथम टाइप करो समान चिन्ह दियो तापरे टाइप करो वीक डे तापरे ब्रैकेट को आरंभ करो एवं तुम्हें इठारे डेट को सिलेक्ट करि परिबो किंबा तुम्हें निजे टाइप मध्य करि परिबो जो भले इठारे वर्तमान टाइप कराई छी 28 फेब्रुआरी 2017 तापरे सेमी कॉलन दियो एवं एक टाइप करो जो तुम्हें एक टाइप करुछ तेबे रविवार अर्थात संडे रु काउंट हेबो जदि जीरो टाइप करुछ तेबे मंडे अर्थात सोमवार रु एहा काउंट हेबो एबे ब्रैकेट को क्लोज करो एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ इठारे इठारे तुम्हें देखि परिबो चार ही आसिला अर्थात 28 तारीख टी चतुर्थ सप्ताह रे आसुछि सेहि परि परवर्ती फॉर्मूला पई इठारे समान चिन्ह दियो वीक डे टाइप करो तापर ब्रैकेट को आरंभ करो तापर इठारे डेट को सिलेक्ट करि परिबो किंबा तुम्हें टाइप करि परिबो इठारे इठारे 12 फेब्रुआरी 2017 टाइप करो एवं सेमी कॉलन दियो पूर्व पर एक टाइप करो तापर ब्रैकेट को क्लोज करो एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ इठारे दुई आसला देखि परिबो अर्थात 12 तारीख टी द्वितीय सप्ताह अटे एही परि भाबरे तुम्हें वीक डे फॉर्मूला को व्यवहार करि परिबो कोन तुम्हें जानिछो आमे इज लिप इयर फॉर्मूला रो व्यवहार काहि की करि थाउ इज लिप इयर फॉर्मूला रो व्यवहार सहज रे तुम्हें केउं वर्ष लिप इयर अर्थात अधिवर्ष अटे एवं केउं वर्ष लिप इयर अर्थात अधिवर्ष नुहे जानि परिबो लिप इयर अर्थात अधिवर्ष 4 वर्ष रे थरे आसी थाए एवं ताहा 366 दिन होई थाए उदाहरण स्वरूप 2016 अधिवर्ष अटे एवं ता परे परवर्ती अधिवर्ष 2020 अटे 2017 2018 एवं 2019 मध्य रे वर्ष गुड़िक अधिवर्ष नुहे तुम्हें एही फॉर्मूला को एही परि व्यवहार करिवो इज इक्वल टू इज लिप ईयर ब्रैकेट आरंभ तापर तारीख को एंटर करिवो 12/02/2016 आसो वर्तमान एही वीडियो को देखिबा एवं एही फॉर्मूला रो व्यवहार केमिति करा जाय ताहा सिखिबा वर्तमान इज लिप ईयर फॉर्मूला व्यवहार करी कोनसी गोटी डेट रु ताहा लिप ईयर रे आसुचि कि नाही जानि परिबो एथिपई प्रथम इठारे जी कॉलम रे इठारे डेट टाइप करो एवं इठारे डेट इंसर्ट करिवा पई इठारे तुम्हें फॉर्मूला व्यवहार करि परिबो इक्वल टू डेट ब्रैकेट आरंभ करो इठारे प्रथम वर्ष वैल्यू लेखो जमले इठारे 2014 लिखाई छि तापर सेमी कॉलन दियो मंथ 2 टाइप करो सेमी कॉलन दियो एवं डे 20 तापर ब्रैकेट क्लोज करो एवं गोटे थरो एंटर बटन को प्रेस करो इठारे डेट आसी जिवो 20 तारीख 2 मास 2014 वर्ष सेई बळी परवर्ती सेल ले समान चिन्ह दियो डेट टाइप करो ब्रैकेट आरंभ करो इठारे वर्ष टाइप करो तापर सेमी कॉलन तापर मास तापर सेमी कॉलन तापर दिनर वैल्यू तापर ब्रैकेट क्लोज करो एवं गोटे थर एंटर बटन प्रेस करो इठारे डेट आसी जिवो से बळी परवर्ती सेल ले समान चिन्ह दियो डेट टाइप करो तापर ब्रैकेट आरंभ करो एठी ईयर अर्थात वर्ष टाइप करो सेमी कॉलन मास सेमी कॉलन तारीख तापर ब्रैकेट क्लोज करो एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ इठारे डेट रो वैल्यू आसी जिवो से बळी पुनर्बार समान चिन्ह दियो तापर डेट टाइप करो आउटे डेट इंसर्ट करिया पई तापर ब्रैकेट आरंभ करो पूर्व परि वर्ष सेमी कॉलन मास
तापर सेमिकोलन तापर दिन रो वैल्यू को तारीख तापर ब्रैकेट क्लोज कर एवं एंटर बटन को दबाओ। एबे तुम्हें देखि पार चारोटी तारीख ये आसी एबे एज कलम ये लीप ईयर टाइप कर यार आम इज लीप फॉर्मूला व्यवहार करवा एथिपाई समान चिन्ह दियो तापर आई एस एल ई ए पी वाई ई ए आर इज लीप ईयर टाइप कर तापर ब्रैकेट को आरंभ कर तापर इठार गोटे डेट को सिलेक्ट कर तापर ब्रैकेट को क्लोज कर एवं गोटे थर एंटर बटन को प्रेस कर। तुम्हें देखिपार इटा जीरो आसुची कारण 2014 वर्षटी गोटे लीप ईयर अर्थात अधिवर्ष नुहे। एबे अन्य सेल गुड़िक लीप ईयर वैल्यू बाहर करने यार तुम कर्सर रखी बाम बटन को दबाई रखी तल को टाण यठार वैल्यू आसीज तुम्हें देखिपार इठार 2016 एवं 2020 दुईटे एक आसी अर्थात यही दुईटी लीप ईयर अर्थात अधिवर्ष अटे। यहीपर भाव तुम्हें इज लीप ईयर फॉर्मूला व्यवहार कर पार। तुम्हें कौन सी मासर दिन को जानवापी एवं गोटे मसरे केतोटी दिन अच्छी जानवापी तुम्हें डेज इन मंथ फॉर्मूला व्यवहार कर। यह जो फॉर्मूला व्यवहार होता है इज इक्वल टू डेज इन मंथ ब्रैकेट आरंभ तापर तारीख देव 12/1/2016। आस बर्तमान वीडियो को देखा एवं यही फॉर्मूला को किपर व्यवहार करा जाए ता देखा। गोटे मसरे केतोटी दिन अच्छी जानवापी आम डेज इन मंथ फॉर्मूला व्यवहार करवा एथिपाई इटारे आई कलम रे डेज काउंट इटा टाइप करो तापरे इटारे थिबा तारीख गुड़िक मध्यरु जेकोणसी तारीख रे सेई मासरे केतोटी दिन अच्छी तुम इटारे काउंट करि परिबो। सेथिपाई इटारे प्रथमे तुम्हें देखि परिबो इटारे विभिन्न डेट रहिछि एबे आई कलम को आसो एवं इटारे फॉर्मूला पई समान चिन्ह दियो तापरे टाइप करो डेज इन मंथ तापर ब्रैकेट आरंभ कर एवं गोटे तारीख को इधर सिलेक्ट कर जो भाई सिलेक्ट करा जाए प्रथम डेट टी 20 फेब्रुआरी 2014 तापर ब्रैकेट को क्लोज कर एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें देखिपार ये 28 आसला कारण यही मसटी 28 दिनिया अटे। से परवर्ती सेल इटा समान चिन्ह दियो तापर टाइप कर डेज इन मंथ तापर ब्रैकेट आरंभ कर एवं यठार यही डेट टी सिलेक्ट कर 20 मार्च 2016 अर्थात G3 रो सेल को सिलेक्ट कर ब्रैकेट को क्लोज कर एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें देखिपार यार 31 आसला। सेपरि अन्य सेल वैल्यू बाहर करने तुम्हें यार तुम कर्सर को रखी तल को टाण जो भाई वीडियो देखा जाद्वारा अन्य मास गुड़िकर दिन यठार आसीजपर भाव तुम्हें डेज इन मंथ फॉर्मूला को व्यवहार कर गोटे मसरे केतोटी दिन अच्छी जापर। परवर्ती फॉर्मूला वीक्स इन ईयर अटे। यार व्यवहार द्वारा यह जापर केतोटी वीक अर्थात सप्ताह अच्छी। फॉर्मूला व्यवहार करने तुम्हें यहीपरी फॉर्मूला को लिखिबो इज इक्वल टू वीक्स इन ईयर ब्रैकेट आरंभ तापर तारीख देव जो भाई 12/12/2014 ब्रैकेट क्लोज यार व्यवहार कर। यही फॉर्मूला व्यवहार विषय तुमको देखा जाइथिबा एही वीडियो रे देखो। वर्तमान वीक्स इन ईयर फॉर्मूला व्यवहार करी गोटे वर्ष रे केतोटी सप्ताह अच्छी तुम्हें जानपर। एथिपाई प्रथमे तुम्हें तुम्हारा
स्प्रेडशीट फाइल ले इठारे जे कॉलम रे इठे टाइप करो इठारे वीक्स काउंट टाइप करो जो मले वीडियो रे देखाई छि ए भली वीक काउंट इठे टाइप करो एवं आम पाखे थिबा जे कोनसी डेट गुडी करू आमे वीक रो काउंट बाहर करिबा एथि पई इठारे प्रथमे फार्मूला पई समान चिन्ह दियो तापर टाइप करो वीक्स इन ईयर तापर ब्रैकेट को आरंभ करो एवं एठारो जे कोनसी गटे डेट को सिलेक्ट करो या परे ब्रैकेट को क्लोज करो तापर गटे थरा एंटर बटन को दबाओ एठार देखि परिबो एठार वैल्यू आसीला 52 अर्थात 20 फेब्रुवारी 2014 ए वर्ष रे 52 टी सप्ताह अछि से बळी अन्य सेल गुड़ी करे समान वीक काउंट बाहर करिया पई तुम एठार तुम्हारा कर्सर को रखी तळ कुटाणो या द्वारा अन्य सेल गुड़ी करे वीक रो काउंट आसी जिवो एई परि भाबरे तुम एई फार्मूला को व्यवहार करि परिबो। परवर्ती ऑप्शन डेज रो अटे तुम्हें दुईटी तारीख मध्य रे डेज अर्थात दिन गुड़िक बाहर करिबा पई डेट फार्मूला रो व्यवहार करिबो। उदाहरण स्वरूप जदि तुम्हें 12 तारीख एवं 25 तारीख मध्य रे केतोटी दिन अछि जानिया पई चाहिबो तेबे तुम्हें एही फार्मूला रो व्यवहार करिबो। एही फार्मूला रो व्यवहार होछि इज इक्वल टू डेज ब्रैकेट आरंभ डेट 1 सेमीकोलन डेट 2 ब्रैकेट क्लोज। आसो वर्तमान एही वीडियो को देखिबा एवं डेज गुड़ी को केमिति बाहर करिबा ताहा सिखिबा। वर्तमान दुईटी तारीख मध्य रे दिनर संख्या बाहर करिबा पई आमे डेज फार्मूला रो व्यवहार करिबा एथि पई के कॉलम रे एटा टाइप करो डे काउंट जों भली वीडियो रे देखा जाय छी या परे एटा जे कोनसी दुईटी डेट मध्य रे आमे बाहर करिबा डे काउंट बाहर करिबा एथि पई एटा फार्मूला पई प्रथमे समान चिन्ह दियो तापर टाइप करो डेज ब्रैकेट आरंभ करो प्रथमे डेट 2 को सिलेक्ट करो द्वितीय डेट को तापर सेमीकोलन एवं प्रथम डेट एबे इठारे द्वितीय डेट हिसाब रे इठारे 20 मार्च 2016 को सिलेक्ट करो तापर सेमीकोलन दियो तापर डेट 1 डेट 1 हिसाब रे वर्तमान इठारे 20 फेब्रुवारी 2014 को सिलेक्ट करो तापर ब्रैकेट क्लोज करो एवं गटे थोर एंटर बटन को दबाओ तुम्हें देखी परिबो इठे 759 इट डेज आसुची अर्थात एही दुईटी तारीख मध्ये रे 759 दिन अछि। से परि पुनर्बार हम देखिबा एति पई इठारे आउ थरे फार्मूला पई समान चिन्ह दियो तापर डेज टाइप करो ब्रैकेट आरंभ करो एवं द्वितीय डेट हिसाब रे वर्तमान 1 फेब्रुवारी 2020 टाइप करो तापर सेमीकोलन दियो तापर इठारे 2 मार्च 2019 या को सिलेक्ट करो तापर ब्रैकेट को क्लोज करो एवं गटे थरो एंटर बटन को दबाओ इठारे दिनर संख्या इठारे आसी जिवो 336 अर्थात एही दुईटी तारीख मध्ये रे 336 दिन अछि। एही परि भाबरे तुम्हें डेज फार्मूला को व्यवहार करि परिबो। परवर्ती फार्मूला डेज 360 रे अटे एहार व्यवहार करी तुम्हे वर्ष को बाहर करि परिबो। उदाहरण स्वरूप जदि तुम्हे वर्ष 1/1/2000 रु 1/1/2017 मध्ये रे केतोटी वर्ष अछि जानिया पई चाहिबो तेबे एहा करिबा पई तुम्हे डेज 360 फार्मूला रो व्यवहार करिबो। आसो वर्तमान एही वीडियो को देखिबा एवं डेज 360 फार्मूला रो व्यवहार केमिति करा जाय ता सिखिबा। दिया जायथिबा दुईटी तारीख मध्ये रे
थिबा वर्षर भैल्यू बाहर करिबा पई आमे डेज 360 फॉर्मूला रा व्यवहार करिबा। तेणु वर्तमान एठारे टाइप करो एल कॉलम रे योर काउंट। एबे एठारे आमे फॉर्मूला व्यवहार करिबा, एथि पई एठारे प्रथमे टाइप करो दुईटी वर्ष जोंबे एठारे 1857 टाइप कराई छी एवं आ गुटे वर्ष टाइप करो 2017। एबे एई दुईटी वर्षर मध्ये वर्षर वैल्यू बाहर करिबा, सेति पई प्रथमे एठारे फार्मूला पई एठारे टाइप करो योर काउंट जगह रे समान चिन्ह दियो, तापर टाइप करो प्रथम समान चिन्ह दियो, तापर टाइप करो डेज 360 तापर ब्रैकेट आरंभ करो एवं एठारे गोटे वर्ष को सिलेक्ट करो, तापर सेमी कॉलन दियो, तापर आ गोटे वर्ष को सिलेक्ट करो, तापर ब्रैकेट को क्लोज करो एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें देखि परिबो इठारे -159 एबोले आसुची। तेणु इठारे तुम्हें आउ थरे सटीक फार्मूला पई समान चिन्ह दियो, तापर टाइप करो डेज, तापर ब्रैकेट आरंभ करो, तापर टाइप करो ईयर, तापर ब्रैकेट आरंभ करो एवं इधर गोटे डेट को सिलेक्ट करो, तापर ब्रैकेट को क्लोज करो, तापर सेमी कॉलन दियो, तापर आउ गोटे डेट को इनसर्ट करिया पूर्वरु प्रथम इधर ईयर टाइप करो, तापर ब्रैकेट को आरंभ करो, तापर आउ गोटे डेट को सिलेक्ट करो, तापर एहा पई ब्रैकेट क्लोज करो एवं आउ थरे ब्रैकेट को क्लोज करो फार्मूला पई, तापर गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें देखि परिबो एटारे एक आसिला, अर्थात 1 फेब्रुआरी 2020 एवं 2 मार्च 2019 मध्य रे गोटिए वर्ष अछि। एही परि भाबरे तुम्हें ईयर फार्मूला को व्यवहार करि परिबो, एही परि भाबरे तुम्हें ईयर रो वैल्यू बाहर करि परिबो जो भली वीडियो रे देखि परलो। आसो वर्तमान एडिट मेनू रो रही जाइथिबा ऑप्शन गुड़ी को विषय रे सिखिबा। सेही गुड़ी को हैला पेस्ट स्पेशल, सीट एवं डिलीट मैनुअल ब्रेक। आसो प्रथमे पेस्ट स्पेशल ऑप्शन विषय रे सिखिबा। कौन तुम्हें कही परिबो आमे पेस्ट स्पेशल ऑप्शन रो व्यवहार काहीं की कही थाउ? पेस्ट स्पेशल ऑप्शन गोटिए गुरुत्वपूर्ण ऑप्शन अटे, कारण एथिरे सही सबू ऑप्शन गुड़िक रही थाए जेमिति कि फॉर्मूला, टेक्स्ट, नंबर एवं आहुरी मध्य बहुत गुड़िए टूल जे गुड़िक बहुत गुरुत्वपूर्ण भावरे स्प्रेडशीट रे व्यवहार होइथाए। एही ऑप्शन गुड़िकर व्यवहार केमिति करा जाय जानिबा पई आमे एही वीडियो को देखिबा। वर्तमान पेस्ट स्पेशल फॉर्मूला रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे तुम्हें तुम्हारा डाटा रु किसी डाटा को सिलेक्ट करो एवं तापरे एडिट मेनू को जाओ एवं कॉपी ऑप्शन ऊपर क्लिक करो। या परे इधर तुम्हारा कर्सर को रखो एवं एडिट मेनू को जाओ, तापरे पेस्ट स्पेशल ऑप्शन ऊपर क्लिक करो। तुम अगर गोटे बॉक्स ओपन हेबो इधर पेस्ट ऑल ऑप्शन सिलेक्ट होई अछि, एबे गोटे थर ओके बटन ऊपर क्लिक करो। या द्वारा तुम्हें कॉपी करितबा समस्त डाटा इधर पेस्ट होई जिवो। एबे सी कॉलम को जाओ, तापर एडिट मेनू को जाए गोटे थर क्लिक करो, एबे पेस्ट स्पेशल ऊपर क्लिक करो। एबे इठारे पेस्ट ऑल को अन सिलेक्ट करी एबे इठारे केवल डेट एंड टाइम एवं फॉर्मूला को सिलेक्ट करो, तापर ओके बटन को प्रेस करो। तुम्हें देखि परिबो इठारे केवल डेट गुड़ी को इंसर्ट होई छी एवं डेट लिखा जाइथिबा टेक्स्ट इठारे आसी नाही।
एबे से बरी परवर्ती कॉलम को जाओ तापर एडिट मेनू को जाओ एबे पेस्ट स्पेशल ऊपर क्लिक करो एबे इठर तुम्हें केवल फॉर्मूला को रखी परिबो डेट एंड टाइम को अनसिलेक्ट करो तापर ओके बटन को प्रेस करो तुम्हें देखी परिबो इठर केवल डेट टी आसीछि से परी इठर परवर्ती कॉलम को सिलेक्ट करो तापर एडिट मेनू को जाओ एवं पेस्ट स्पेशल को क्लिक करो एबे इठर केवल नंबर को सिलेक्ट करो जो मोर वीडियो रे देखा दैछि तापर ओके बटन ऊपर क्लिक करो तुम्हें देखि परिबो एठारे केवल नंबर गुड़ी को ही आसीछि से परी परवर्ती कॉलम को जाओ तापर एडिट मेनू को जाओ एवं पेस्ट स्पेशल ऊपर क्लिक करो वर्तमान एठारे केवल टेक्स्ट को सिलेक्ट करो तापर ओके बटन को क्लिक करो तुम्हें देखि परिबो एठारे केवल टेक्स्ट ही आसीछि कारण केवल तुम्हें टेक्स्ट को सिलेक्ट करथिलो ए पुनर्बार एडिट मेनू को जाओ पेस्ट स्पेशल ऊपर क्लिक करो एबे इठारे तुम्हें चाहुथिबा अनुजाई विभिन्न ऑप्शन सिलेक्ट करि परिबो एवं ताहाकु तुम्हें पाई परिबो तुम्हारो डाटा रे वर्तमान इठारे फार्मूला सिलेक्ट होईछि तुम्हें देखि परिबो एबे ओके बटन ऊपर क्लिक करो तुम्हें देखि परिबो इठारे केवल डेट गुडी को ही आसुछि एही परि भाबरे तुम्हें पेस्ट स्पेशल ऑप्शन को व्यवहार करि परिबो परवर्ती ऑप्शन कंपेयर डॉक्यूमेंट रो अटे कोन तुम्हें कहि परिबो कंपेयर डॉक्यूमेंट रो व्यवहार काहि की होई थाए कंपेयर डॉक्यूमेंट रो सहाय्य रे तुम्हें तुम्हार वर्तमान रो डॉक्यूमेंट सहित अलग डॉक्यूमेंट को कंपेयर अर्थात तुलना करि परिबो जेमिति की तुम पाखरे गोटिए डॉक्यूमेंट अछि जहा को तुम्हें सेव करिछो एवं तुम पाखरे आउ गोटे नुआ डॉक्यूमेंट अछि तबे तुम्हें नुआ डॉक्यूमेंट सहित सेव करिथिबा डॉक्यूमेंट को तुलना करि परिबो एवं एहा करिबा परे तुम्हें तुम्हारो नुआ डॉक्यूमेंट रे जहा भी लेखिबो ताहा लाल कलर रे आसीबो आसो वर्तमान एही वीडियो को देखिबा एवं कंपेयर डॉक्यूमेंट रो व्यवहार केमिति करा जाय ताहा सिखिबा वर्तमान कंपेयर डॉक्यूमेंट ऑप्शन रो व्यवहार करी तुम्हारा प्रथम डॉक्यूमेंट एवं अन्य डॉक्यूमेंट जहाँ को तुम्हें रिकॉर्ड मोड रे रखिछ से जदि किसी चेंजेस होउची ताको तुम्हें चेक करि परिबो एथि पई एडिट ऑप्शन को जाय गोटे थरो क्लिक करो तापर कंपेयर डॉक्यूमेंट ऊपर क्लिक करो एवं एई थारु तुम्हारा फाइल टी को सिलेक्ट करि परिबो जो फाइल टी को कंपेयर करिया पई चाहुछ इटर क्लास 1 को सिलेक्ट करो तापर ओपन ऑप्शन ऊपर क्लिक करो तुम्हें देखि परिबो एठारे शीट 1 रे जो चेंजेस करिछ जो परिवर्तन कराइछि ता लाल कलर हाइलाइट होई जाइछि एवं ए बॉक्स रे तुम्हें ताकु चेक करि परिबो मध्य इठारो याकु क्लिक करी जे गुड़ को चेंजेस होईछि से गुड़ को इठारे तुमको देखाई देबो एवं शीट 2 को तुम्हें जाउछ शीट 2 रे होइथिबा परिवर्तन तुम एठा देखि परिबो एवं मध्य तुम एठे एक्सेप्ट किबा रिजेक्ट करि परिबो से बळि जो तुम शीट रे किछि भी तुम टाइप करूछो ता एटा हाइलाइट हेबो जो मले तुम देखि परछो लाल कलर हाइलाइट होइ जिवो ए बळि भाबाय तुम किछि भी एडिट कले एतिर हाइलाइट होइ जिवो से बळि जो किछि डिलीट मध्य करूछो तबे सेही सेल टी मध्य हाइलाइट होइ जिवो एही परि भाबरे तुम्हें तुम्हारो सीट को कंपेयर करि परिबो एबे तुम्हारा कर्सर को एडिट मेनू को नै गोटे थर क्लिक करो तापर एठारे चेंजेस को जाई रिकॉर्ड ऑप्शन को अन सिलेक्ट कले या रिकॉर्ड हटि जिवो यस ऊपर क्लिक करो या द्वारा तुम्हारा सीट को तुम्हें नॉर्मल अवस्था रे देखि परिबो एतिरे कोनोसी हाइलाइट होउ नै कारण तुम्हें वर्तमान रिकॉर्ड को अन सिलेक्ट करिछो एही परि भाबरे तुम्हें एही ऑप्शन रो व्यवहार करि परिबो परवर्ती ऑप्शन शीट रो अटे तुम्हें शीट ऑप्शन रो व्यवहार करी कॉपी किंबा मूव करि परिबो तुम्हें शीट को सिलेक्ट करि परिबो
रेकर्ड किंबा माक्रोज को हटाई परिबो इत्यादि। आसो वर्तमान एही वीडियो को देखिबा एवं सीट ऑप्शन रो व्यवहार केमिति करा जाय ताहा देखिबा। वर्तमान सीट ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को एडिट मेनू को नै गटे थरो क्लिक करो। तापर एठारे सीट ऑप्शन पाख को तुम्हारा कर्सर नियो। एठारे विभिन्न ऑप्शन रहिछ तुम्हें देखि परिबो। एठारे मूव किंबा कॉपी उपरे ऑप्शन उपरे क्लिक करो। तुम्हें देखि परिबो एठारे तीनोटी सीट रहिछ एवं तीनोटी सीट को तुम्हें केउटा को मूव करिया पई चाहू छो ताठर करि परिबो। मूव करिया पई जे तुम्हें सीट 1 को चाहू छो एंड पोजीशन को मूव करिया पई तबे करि परिबो किंबा सीट 2 को किंबा सीट 3 को तुम्हें एठारे करि परिबो किंबा यार कॉपी मध्यम तुम्हें तैयारी करि परिबो। एबे एठारे सीट 3 को सिलेक्ट करो एवं ओके बटन को प्रेस करो। वर्तमान में एडिट मेनू को पुनर्बार जाओ एवं सीट ऑप्शन को जाओ। तापर एठारे सिलेक्ट ऑप्शन को क्लिक करो। एठारे तुम्हें जो सीट को सिलेक्ट करिबो तुम्हें देखि परबो सेही सीट टी डायरेक्ट सीधा सड़क ओपन होई जाउछि। एबे एडिट मेनू को पुनर्बार जाओ तापर सीट ऑप्शन को जाओ। एबे मूव कॉपी ऊपर क्लिक करो। एबे तुम्हें सीट 1 को मूव करिया पे हमें इठारे सीट 1 को मूव करिबा। एबे इठारे सीट 1 को सिलेक्ट करो। तापर इठारे मूव टू एंड पोजीशन ऑप्शन पर क्लिक करो। तापर ओके बटन को क्लिक करो। एबे तुम्हें देखि परिबो सीट 1 टी शेष को आसी जाय छी। सीट 2 टी ब्लैंक एबे इठी सीट 2 रही छी। एबे तुम्हें देखि परिबो सीट 1 शेष को आसी जाय छी। एपर तुम्हें सीट को मूव करि परिबो गोटे स्थान रो अन्य स्थान को। एबे तुम्हारा कर्सर को पुनर्बार एडिट मेनू को नियो एवं गोटे थरो क्लिक करो। तापर सीट ऑप्शन को जाओ एवं एठारे जे तुम्हें चाहिबो कोनोसी सीट को डिलीट करिया पई तबे एठारे डिलीट मध्ये करि परिबो। जो एठारे सीट 3 को डिलीट करिया करा जाय छी एबले तुम्हें एठारे यस करी याको डिलीट मध्ये करि परिबो कोनोसी सीट को। एबे पुनर्बार एडिट मेनू को जाओ एवं सीट ऑप्शन को जाओ। एबे एठारे मूव कॉपी ऑप्शन को क्लिक करो। एबे इठारे इवेंट्स ऑप्शन को क्लिक करो। तुम अगर एक बॉक्स ओपन हेबो एटा तुम्हें देखि परिबो एक्टिव डॉक्यूमेंट डीएक्टिवेट डॉक्यूमेंट सिलेक्शन चेंज एवं एठारे मैक्रो पई मध्य तुम एठारे क्लिक करि परिबो। एठारे डबल क्लिक ऊपर क्लिक करि तुम मैक्रो दे परिबो। एठारे मैक्रो रही छी तुम एठारे आकु सिलेक्ट करि परिबो राइट क्लिक को सिलेक्ट करि परिबो एवं एठार जे किछ मैक्रो रही छी ताक मध्ये सिलेक्ट करि परिबो। तुम्हें देखि परिबो एठार विभिन्न ऑप्शन रही छी एवं मैक्रो नेम रे एठार तुम्हें ताकु सिलेक्ट कर चेक करि परिबो एवं ताकु ओके बटन जे तुम्हें प्रेस करू छ तबे तुम्हें देखि परिबो एठार मैक्रो आसीबो। से परि एठार कंटेंट चेंज ऑप्शन रही छी याकु व्यवहार करि परिबो। एबे एठार रिमूव ऊपर क्लिक करो। एभली तुम्हें याकु मैक्रो को हटाई परिबो मध्य एबे ओके बटन को प्रेस करो। से परि पुनर्बार एडिट मेनू को जाओ। तापर सीट ऑप्शन को जाओ। तापर इठारे मूव एंड कॉपी ऊपर क्लिक करो। वर्तमान इठारे न्यू डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट करो। तुम्हें देखि परबे एटा किछ न्यू डॉक्यूमेंट नहीं। वर्तमान आमे सीट 2 को जो सिलेक्ट करिछ तार कॉपी तैयारी करबा एतमे ओके बटन पर प्रेस करो। तुम्हें देखि परबो तार आउ गोटे कॉपी एठार आसी जाय छी जो सीट को सिलेक्ट करथिलो सीट 2 रो गोटे कॉपी एठार आसी जाय छी। तुम्हें याकु चेक करि परबो एवं व्यवहार करि परबो। एबे याकु जे तुम्हें चाहू ना याकु तुम्हें क्लोज कर दियो। एबे याकु डिस्कार्ड ऊपर क्लिक करो। एठार तुम्हें देखि परबो वर्तमान सीट 1 रही छी एवं पूर्व सीट उडे को पाया पई तुम्हें अंडू बटन को प्रेस करि परबो। कंट्रोल प्लस जेड बटन को व्यवहार करी तुम्हें अन्य सीट गुड़ी को पाई परिबो डिलीट करथिबा सीट गुड़ी को पाई परिबो। एही परी तुम्हें सीट ऑप्शन को व्यवहार करि परिबो।
परवर्ती ऑप्शन डिलीट मैनुअल ब्रेक रो अटे। कौन तुम्हे कही पार डिलीट मैनुअल ब्रेक रो व्यवहार काहीं की होई थाए? डिलीट मैनुअल ब्रेक रो व्यवहार द्वारा तुम्हें जेकोणसी रो किंबा कॉलम को डिलीट करी परिबो जहाँ को तुम्हें भांगी थाओ। आसो एही वीडियो को देखिबा एवं आमे डिलीट मैनुअल ब्रेक रो व्यवहार केमिति करिबा ताहा देखिबा। वर्तमान डिलीट मैनुअल ब्रेक ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे तुम्हें देखी पारिबो तुम्हारा पेज रे इठारे मैनुअल ब्रेक होई नाही, तेणु तुम्हें प्रथमे इठारे मैनुअल ब्रेक करी पारिबो तुम्हारा पेज रे। एथि पई प्रथमे तुम्हें कर्सर गोटे जगह रख जो जो जगह तुम्हें मैनुअल ब्रेक देबा पई चाहुचो, तापरे इनसर्ट मेनू को गोटे थर क्लिक कर, तापरे मैनुअल ब्रेक को जाओ, एबे इठारे रो ब्रेक को सिलेक्ट कर। तुम्हें देखी पारिबो इठारे गोटे गारो आसी जाइछि अर्थात इठा रो ब्रेक हो जाइछि, एवं तुम्हे जदि याकु प्रीव्यू रे देखिबा पई चाहिबो तबे फाइल मेनू को जाओ एवं इठारे पेज प्रीव्यू उपर क्लिक कर। तुम्हे इठा देखि पारिबो इठारे मैनुअल ब्रेक इठारे हो जाइछि। एबे क्लोज प्रीव्यू उपर क्लिक कर। एबे डिलीट मैनुअल ब्रेक को व्यवहार करिबा पई प्रथमे तुम्हारा कर्सर को तुम्हे करिथिबा रो ब्रेक रो प्रथम सेल रे रख, ए कॉलम रो इठारे रखा जाइछि, तापरे एडिट मेनू को जाओ, तापरे डिलीट मैनुअल ब्रेक को जाओ, तापरे रो ब्रेक उपर क्लिक कर। या द्वारा तुम्हें देखि परिबो रो ब्रेक डिलीट हो जाइछि। से परि वर्तमान इठारे तुम्हार कर्सर को रख, इनसर्ट मेनू को जाओ, तापरे मैनुअल ब्रेक को जाओ, तापर कॉलम ब्रेक को सिलेक्ट कर। या द्वारा एटा कॉलम ब्रेक होई जीवो देखि परिबो गोटे गारो आसी जाइछि। एबे याकु डिलीट करबा पई तुम्हारा कर्सर को मैनुअल ब्रेक होइथिबा कॉलम रो परवर्ती प्रथम सेल रे रख, तापर एडिट मेनू को जाओ, तापर डिलीट मैनुअल ब्रेक को ऑप्शन को जाओ, तापर एठारे कॉलम ब्रेक ऑप्शन को क्लिक कर। तुम्हें देखि परिबो एठारे कॉलम ब्रेक हटी जाइछि। एही परि तुम्हें डिलीट मैनुअल ब्रेक ऑप्शन को व्यवहार करी परिबो। आजिरो क्लास एठारे शेष हैला। तुम्हें समस्ते तुम्हारा फाइल को बंद करो एवं तुम्हारा कंप्यूटर को बंद करो। आजिरो क्लास रे तुम्हें किछि ऑप्शन विषय रे सिखिलो जेमिति कि सेंड, टेम्पलेट्स, पेस्ट स्पेशियल विषय रे सिखिलो एवं तापरे तुम्हें किछि फॉर्मूला विषय रे सिखिलो जेमिति कि डेज, वीक डे, इज लीप ईयर, डेज 360, डेज इन मंथ इत्यादि विषय रे सिखिलो। कंप्यूटर शिक्षा को सहयोग करिछंती